सकते हैं कटोरिया का रेलवे बांका से ट्रेन खुल गई है और 2 नंबर प्लेटफॉर्म में लगेगी। बहुत सारी यात्री आप लोग देख सकते हैं। ये बगल में इंजन दिख रहा है, ये मालगाड़ी का इंजन है। काफ़ी सारे यात्रियों को कठिनाई होती रहती है इसमें। फिलहाल एक ही ट्रेन चलती है लोकल, ट्रेन से बांका जाते हैं कटोरिया रेलवे स्टेशन। बांका से खुल गई है। आप लोग वीडियो के साथ बने रहें। अगर वीडियो पसंद आए दोस्तों तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए।